तो गाइस आप देख सकते हैं हमारे यहाँ धूप भी लगी और साथ में बारिश भी हुई। बेचारी एक लड़की को कितनी बार कपड़े उठाने पड़ रहे, कितनी बार बाहर लगाने पड़ रहे, और यहाँ पे बारिश हो रही है और साथ में धूप भी लगी। क्या अजीब सा मौसम है। और व्यू की तो बात ही क्या है, अलग ही मज़ा है व्यू का। तो बारिश भी हो रही है और साथ में धूप भी।